तो हाय दोस्तों, आज मैं आपको 2 ट्रिक्स दिखाने वाला हूँ फिजेट स्पिनर की। पहला, आप देख सकते हैं ये फिजेट स्पिनर देख सकते हैं। मैं आपको दोनों हाथों पे अपने मिडल फिंगर, लिटिल फिंगर, थंब सब पे मैं आपको करके दिखाऊंगा। देखिए, जैसे कि आप देख सकते हैं। एंड this one also, and this one also, and this one, and दोस्तों देख सकते हैं आप, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। and this also मैं आपको एक और ट्रिक दिखाता हूँ, लिटिल फिंगर का। Okay, thank you and subscribe to my channel.